अगर आपके पापा आपको 20 लाख रुपए दें और कहें, जा बेटा एक ऐसा ट्रैक्टर लेके आ कि जिसको मॉडिफाइड करने के बाद जिधर जाएं लोग देखते ही रहें, तो आप कौन सा ट्रैक्टर लाएंगे? स्वराज वाले लाइक करें और मेरी तरह जॉन डियर को पसंद करने वाले चैनल को सब्सक्राइब करके अपना पसंदीदा ट्रैक्टर कमेंट करें।